भागना भैया फुल स्पीड 1 2 3 चलो भाई आगे। तो कितना या नहीं है ना। चलो ओके ओके मैं ठीक बैठे हो गया। ओके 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 है ना, टेंशन ना लो अब। ठीक है। हेलो करना भैया। हेलो देखो यहाँ पे लॉक। ओके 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 लॉक के पास कहीं पे टच नहीं है। हम तो डेली जन्नत में रहते हैं। भाई जो कभी कभी आएगा उसके लिए जन्नत है, हमारे लिए तो आम ही है ये चीज़। एक ही चीज़ यदि देखोगे तो वो नॉर्मल लगती है ना। हाँ जो नीचे से आएगा उसके लिए तो फिर अलग ही चीज़ है कुछ। बस वहीं थोड़ा सा डर लगा था। हाँ वही तो बोल रहा था भाई आपको, स्टार्टिंग में सबकी पत्ती है। पैर स्ट्रेट ही रखूं, पैर सीधे रखूं, डाउन कर लूं? नॉर्मल बैठो जो स्टेयर पे बैठते हो। ओके ओके अभी बोलो करना है स्टंट या नहीं नहीं normal सिंपल चलना है? सिंपल भैया। सिंपल ही चलना है। हाँ तब आपका मर्जी है। आपको दे दिया था मैंने ऑप्शन बढ़िया वाला, ठीक है। सामने का वीडियो ठीक है। चेहरा दिखाते हैं आपको काफी। हाँ हाँ बिल्कुल। निकाल ली साइड की शॉट। क्या हुआ? मैंने साइड से शॉट निकाल ली, साइड वाली। सामने कर लेना। अपना ले लो, अपना ले लो, अपना ले लो अभी। ये टाइम लैप्स में आ जाएगा, टाइम लैप्स में आ जाएगा। नहीं सिंपल टाइम लैप्स तो नहीं किया क्लिक पे ही। नहीं नहीं नहीं, अरे जैसे मैं वीडियो एडिटिंग करता हूँ वो चीज़ सारी चीज़ करता हूँ। अच्छा वो तो आपने क्लिक करा ना मेरे पास, ठीक है। नीचे उतर रहे हैं, हल्का सा डर लग रहा है। नीचे उतर रहे हैं ना, हल्का सा लग रहा है। डाउन टू रिवर ले सकते हैं? रिवर जो है उसके हल्का सा डाउन ले सकते हैं? नहीं भाई रिवर में थोड़ा उतरना है, इसका नहीं। अप्रोच करना पड़ता है मुझे तो। उतरना नहीं है, लेकिन वैसे हल्का सा जैसे वीडियो के लिए बस। वीडियो में रिवर आप इसमें हमें कहाँ पे उतरना है वैसे भैया? कहाँ पे? यहाँ पे? जल्दी उतर रहे हैं हम तो।
जैसे रिवर की बहरी है ना, तो उसके ऐसे लेके और फिर ऐसे मोड़ लेना। ओह ये वाला ग्राउंड है, ये वाला। दोनों ग्राउंड है, कहीं भी तो सकते हैं। हाँ हाँ ठीक है भैया। पैर ऊपर रखूँ? ओके ओके। एक सेकंड भैया, ये पोस्ट करना। मैं टांग में आई थी वहाँ से